ये हड्डियाँ किसी की कब्र से नहीं बल्कि इस दरिंदे के घोंसले से मिली है। दरअसल ये है हार्पी ईगल, जो दुनिया के सबसे खतरनाक और ताकतवर पक्षियों में से एक है, जो साइज में 3 फीट बड़ा और 7 फीट लंबे पंखों वाला पक्षी है, जो 20 से 25 किलो के जानवर को हवा में उड़ाकर ले जा सकता है, जिसके पंजे लगभग 4 इंच लंबे होते हैं, जिनसे ये एक इंसानी खोपड़ी के भी 2 टुकड़े कर सकता है। यानी देखा जाए तो एक भालू के पंजों से भी लंबे, जो अक्सर जंगल में मंकी, स्लोथ और छोटे बड़े सभी जानवरों का शिकार कर लेता है। मतलब देखा जाए तो ये इतने खतरनाक होते हैं कि एक बार साइंटिस्टों ने सिर्फ 2 हार्पी ईगल को एक आइलैंड पर छोड़ा, जहाँ काफी सारे बंदर थे, जिन्होंने मिलकर सिर्फ 1 साल में बंदरों की आधी से ज्यादा पॉपुलेशन को साफ कर दिया, जिसके बाद इन्हें वहाँ से निकालना पड़ा। और ये सभी हड्डियाँ किसी इंसान की नहीं बल्कि मासूम बंदर और स्लोथ की है, जो रिसर्चर्स को इनके घोंसले में मिली, जिन्हें इनके मासूम बच्चे नोच नोच कर खा रहे थे। अब बच्चे तो मासूम ही होते हैं, इनके हुए आप